सुबह खाली पेट खाएं अमरूद के पत्ते, मिलेंगे ये 5 गजब के फायदे। अमरूद के पत्तों में एंटी बैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबियल्स होते हैं। ये गैस्ट्रिक अल्सर से बचाव में मददगार है। इसके सेवन से डाइजेशन भी अच्छा होगा। खाली पेट अमरूद के पत्तों का सेवन सेहत के लिए बेहद फायदेमंद है। अमरूद के पत्तों में विटामिन सी, विटामिन बी, कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, फास्फोरस, पोटेशियम, प्रोटीन जैसे कई पोषक तत्व होते हैं जो सेहत से जुड़ी कई समस्याओं में इसका सेवन आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। सांस से जुड़ी समस्याओं में अमरूद के पत्तों का सेवन आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। अमरूद के पत्तों में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। ब्रोंकाइटिस की समस्या में अमरूद के पत्तों का सेवन अत्यंत लाभकारी होगा। डाइजेशन के लिए अमरूद के पत्तों में एंटी बैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबियल्स होते हैं। ये गैस्ट्रिक अल्सर से बचाव में मददगार है। साथ ही इससे डाइजेशन भी अच्छा होगा। वज़न घटाने में मददगार हैं अमरूद के पत्ते। वज़न को कम करने के लिए अमरूद के पत्तों का सेवन कर सकते हैं। इसके पत्तों में कई ऐसे बायोएक्टिव कंपाउंड मौजूद होते हैं जो शरीर में शुगर और कार्बोहाइड्रेट के अवशोषण को रोकने में मदद करते हैं। खाली पेट इसका सेवन वेट लॉस में मदद करेगा। डायरिया में भी लाभकारी होते हैं अमरूद के पत्ते। डायरिया की समस्या में भी अमरूद के पत्तों का सेवन अत्यंत लाभकारी है। खाली पेट अमरूद के पत्तों का अर्क डायरिया की समस्या में राहत देगा। एलर्जी को भी दूर करते हैं अमरूद के पत्ते। अमरूद के पत्तों में एंटी एलर्जिक गुण होते हैं। इससे एलर्जी के लक्षणों जैसे खांसी, छींक और खुजली को दूर करने में मदद मिलती है। अमरूद के पत्तों का सेवन धोकर करें। बासी पत्तों का इस्तेमाल न करें। इसे अधिक मात्रा में न खाएं।